हे गाइस, तो अभी हमारे सामने है कैस्ट्रो प्रो का वायरेड कीबोर्ड, ब्लूटूथ वाला लिखा हुआ है इसमें, और 68 इसकी कीज़ हैं। गेमिंग कीबोर्ड है ये, और अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। अनबॉक्सिंग में देर ना करते हुए फटाफट हम इस पैकेट को खोलते हैं और हम दिखाते हैं कि कीबोर्ड कैसा है। अभी मैं दिखाता हूँ, ये देखिए, इसमें जैसा दिखाया गया है बस हम लोगों को वही देखना है कि ये प्रॉपर वैसा है या नहीं। कुछ नहीं, उसके बाद अपने देखेंगे। तो अभी मैं आपके सामने इसको खोलता हूँ। देख सकते हैं इसमें ड्रैगन बना हुआ है, तक शानदार लग रहा है ये। टन टन, ये पता नहीं क्या है, नहीं इसको बाद में देखेंगे। और इसमें लिखा हुआ है रेडी फॉर बैटल। ये ड्रैगन का वो बना हुआ है, और ये यूजिंग बोर्ड होगा, क्या क्या नहीं है। ये शायद इसकी केबल है जो कि डबल साइड है, हम लोग दिखा हुआ डबल साइड है ये। इसको आप यूएसबी भी बना सकते हैं और नॉर्मल भी रख सकते हैं, तो इसकी तो हमें ज़रूरत नहीं है, लेकिन देखते हैं इसके बाद। फाइनली गाइस, यही है वो कीबोर्ड। आप लोग देख सकते हैं इसकी लुक को, कितना मतलब खतरनाक लग रहा है ये। इसको आप ब्लूटूथ में भी यूज़ कर सकते हैं और वायर में भी यूज़ कर सकते हैं, और इसमें लाइट वगैरह भी जलती है। तो लाइट जलती है कि नहीं वो हम थोड़ी देर बाद चेक करेंगे। पहले देख लेते हैं और क्या क्या है इसके साथ। ये तो खाली डिब्बा लग रहा है, लेकिन खाली डिब्बा तो नहीं होता है फिर भी। ये इसके शायद बटन या कीज़ हैं, क्या है ये? कीज़ हैं ये। 4 कीज़ इसमें एक्स्ट्रा दिया गया है। बिल्कुल ही बढ़िया लग रहा है ये देखने में। और अभी हम इसको ऑन करके देखेंगे कि लाइट जलता है या नहीं। चेक करते हैं। कनेक्ट तो किया, लेकिन अभी तक तो ये जला नहीं है कि ऑन होगा। यस, ऐसे नहीं दिखा रहा, मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ। देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ये। मैं ये वाली भी लाइट ऑफ कर देता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा शानदार लग रहा है ये। एक एक लाइट इतना बढ़िया लग रहा है इसमें, पीछे से ही बिल्कुल एक अलग ही लुक लग रहा है इसका। तो प्राइस मैं भी थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। तो गाइज आप लोग जरूर बताइएगा ये वाला अनबॉक्सिंग आप लोगों को कैसा लगा, और इसका प्राइस अगर जानना है तो वो भी मैं अभी बता देता हूँ आपको। ये सिर्फ और सिर्फ 1399 रुपये का है, और काफ़ी ज़्यादा कलरफुल है, आप लोग देख सकते हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है। वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ पेज को फॉलो करके जाइएगा।